आपने कभी सोचा है तोता इंसान की तरह कैसे बोल लेता है? यानी कि तोता के सामने इंसान जो भी बोलता है उसको हूबहू तोता नकल कैसे कर लेता है, आइए जानते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार सिर्फ चोंच को छोड़कर पक्षियों में साउंड उत्पन्न करने वाले अंग सेम इंसान के जैसा होता है और तोते के ब्रेन में एक कोर नाम का सर्कल होता है जो वोकल को कंट्रोल करता है। इसके अलावा एक और सेल होता है जो तोते को बोलना सीखने के लिए काफी ज्यादा हेल्प करता है और जिन तोते के प्रजातियों में ये सेल थोड़ा बड़ी होती है वो तोते किसी और तोते के मुकाबले इंसानों की आवाज अच्छे से निकाल पाते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।